Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, student. In last class, we studied about volume, started chapter volume, and we have completed our lesson 1 and 2. So in today's class, we will start lesson number 3 of volume, top chapter volume. So in which we will study about volume in centimeter cube and meter cube. Student, these are centimeter cube and meter cube. Are the unit of volume in which we will represent the volume. That's like unit for time. We will use the second, and hours and minutes for volume we will use centimeter cube and meter cube. Okay, this cuboid is made up of 1 centimeter cube. What is its volume? 1, 2, 3, 4. Okay, the cuboid is made up of 1 centimeter cube. What is its volume? This is a 1 centimeter cube volume. 1 centimeter, 1 centimeter, 1 centimeter. How is this similar to finding the volume of a unit cube? The length of each edge of the volume cube is 1 centimeter. Iska edge ye banate hain, class ye edge kehlata hai. Okay, 1 centimeter. Area of face of the cube is 1 centimeter square. Area ये होता है length और base को multiply, height और base को multiply कर दो, area बन जाता है. अगर आपको volume चाहिए तो आप उसकी width भी लेते हैं. Area, base, height and width, ये मिलके क्या बनाती है? Volume. Volume of the cube is 1 cubic centimeter. Student, the cuboid is made up of 4 1 centimeter cube. Its volume is 4 centimeter cube. 1, 2, 3, 4. Cubic centimeter is a unit of volume. Okay. Now on page number 154, the solids are made up of 1 centimeter cubes. Find the volume of each solid. In figure A, you can see that 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 centimeter cubes. You will write 6, and volume is 6 centimeter cube. Means number of cubes in the figure is the volume of that figure. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So this is 8, and the volume is 8 centimeter cube. Now, in number 3. This is a 1 meter cube. 1 meter, 1 meter, and 1 meter. Class, centimeter is less than meter. Meter se centimeter kya hota hai? Chota hota hai. The length of each edge of the cube is 1 meter. Har ek ki edge jo hai na, class ye dekhiye, ye line hoti hai. Ye line, ye jo lines hoti hai, theek hai? Edge of one cube, edge of cube is 1 meter. एरिया इसका मिलेगा 1 × 1 mm² और अगर 3 है तो एम क्यूब, ये वॉल्यूम बना देगा. एरिया 2 डायमेंशनल होता है, वॉल्यूम 3 डायमेंशनल होता है. ओके स्टूडेंट, क्यूबिक मीटर इज एन अदर यूनिट ऑफ वॉल्यूम. मीटर, हाँ जी, सेंटीमीटर क्यूब, क्यूबिक सेंटीमीटर जो है वो भी यूनिट होता है वॉल्यूम का, लेकिन आप देखें साइज में कितना फर्क है. इसका एक क्यूब कितना बड़ा है, उसका एक क्यूब कितना छोटा है. ओके, एनी वे, इन पार्ट 4, the solids blue are made up of 1 meter cube. What is the volume of each solid? Student, you can see that abhi sab number of cubes count karenge, 1, 2, 3, 4, 5. Ek is figure ke niche hai, wo 6 ho gaya. Theek hai, isse abhi dekhe, 2 hai, 2 ke niche. Ab ye dekho 1, iske niche wala 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ये 8 क्यूब मीटर क्यूब्स हैं जिन्होंने फिगर बना दी, और यहाँ पे इसका वॉल्यूम क्या हो गया? 8 मीटर क्यूब. ओके स्टूडेंट, सो पेज नंबर 54 वी हैव डन इट. नाउ पेज ओपन, पेज नंबर 156. अब आपने 156 को ओपन करना है, ठीक है ना? ओके, page number 156, it's based on the explanation. You will only listen. 1 centimeter cubes were used to make the cuboid.
make a cuboid, it has a length of 5 cm, breadth of 3 cm, height of 2 cm, length, breadth and height. What is the volume of a cuboid? Isko volume kya hoga? Bahut aasan hai class. There are 15 cubes in the top layer. Ab aap dekhiye class 15 kaise hain. Upar kitne 5, 1, 2, 3, 4, 5. Length 5 hai. Aur yahan par upar dekhiye kitne 1, 2, 3, 5, 3, 15. 15 aa gaye top layer pe. There are two layers. To aap 15 to the 30. Yani ke total kitne hain is diagram ke andar student? क्यूब्स कितने हैं इसके अंदर 30 क्यूब्स हैं जिन्होंने मिला के क्यूबॉइड बनाया है. वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड इज 30 cm³. मीन्स कि आप इनको मल्टीप्लाई कर दें 5, 3 × 2. ईच 1 cm³ ईच 1 cm³ हैज द वॉल्यूम ऑफ 1 cm³. ओके हियर यू कैन सी दैट we can also find the volume by multiplying the length, breadth and height. Here you can see 5, it's a length, it's a breadth, it's a height. Okay, okay, we can also find the volume of volume by multiplying the length, breadth and height. Length you have given 5, breadth you have given 3 and height you have given 2. 5 × 3 = 15, 15 × 2 = 30. The volume of the cuboid is 30 cm³. In page number 157, open page number 157. Aba page number 157 open karenge. जी पॉइंट नंबर 6, 1 m³ वर यूज्ड टू मेक अ क्यूब ऑफ अ एज 3 m. व्हाट इज द वॉल्यूम ऑफ द क्यूब? आपके सामने ये सवाल है. अब आप देखें वॉल्यूम में आपके सामने एज कितना दिया हुआ है 3, तो जाहिर सी बात है वॉल्यूम निकालना है हमें. हम इसकी स्टूडेंट देखिए हम इस तरह करेंगे इसको. ये हाइट है 3, ये इसकी क्या है विड्थ है 3, ये क्या है इसकी बेस 3. तीनों क्या है वॉल्यूम में बात हो रही है, हाइट विड्थ और ये इसकी क्या है लेंथ 3, 3, 3. मिलके क्या 3 × 9, 9 × 3 = 27. ओके स्टूडेंट नेक्स्ट फाइंड द वॉल्यूम ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग. आप आपको इनका वॉल्यूम निकालना है. यहाँ पर देख लीजिए फिगर नंबर ए. फिगर ए में आप लोग क्या करेंगे, बहुत आसान है स्टूडेंट. आपको जो ये वैल्यूज गिवन है आपने इनको मल्टीप्लाई करें, लेंथ मल्टीप्लाई बाय विड्थ मल्टीप्लाई बाय हाइट. लेंथ विड्थ और हाइट को मल्टीप्लाई करवाना है 8 × 2 × 5. 8 × 2 × 5. आप इस तरह भी कर सकते हैं 5 × 2 = 10, 10 × 8 = 80. इसी तरह यहाँ पर ये कितना दिया हुआ है स्टूडेंट आपको, लेंथ ये इसकी सॉरी हाइट लेंथ विड्थ. ये आप इस तरह से मल्टीप्लाई, पहले छोटे नंबर को मल्टीप्लाई करा दें 2 × 3 = 6, 6 × 4 = 24. अब इस क्यूब की आप देख लें ये क्या दी हुई है, लेंथ हाइट विड्थ 4 × 4 = 16, 16 × 4 = 64. यहाँ पर देख लीजिए लेंथ हाइट विड्थ 5, 5 और 5. ओके स्टूडेंट, तो आपने इनको मल्टीप्लाई करवाया, आपका आंसर आया 125. अब आप ये नोट डाउन कर कीजिएगा स्टूडेंट, ये बुक में ही काम आपको करना होगा, ठीक है. सो नाउ ऑन नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 158. Yes. What is the volume of each solid? अब आपको देखें हर एक solid, each solid का volume बताना है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Simple.
आपको काउंट ही करने हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक है, 1 2 3 4 5 6, ये कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है स्टूडेंट, एक इसके नीचे 7, तो ये आपको इस तरह से लिखना है। नेक्स्ट, ये जितना काम है स्टूडेंट, ये सब काम आपको बुक में ही करना है, इसमें से कोई भी काम कॉपी में नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट, 1 meter cube वर यूज टू बिल्ड अ फॉलोइंग सॉलिड्स, यस फॉलोइंग सॉलिड्स, फाइंड द वॉल्यूम ऑफ द ईच सॉलिड, ये भी आपको बताना है। अब देखें स्टूडेंट कैसे करना है, बहुत आसान है। अब आप देखें लेंथ कितनी दी हुई है, कितने क्यूब्स हैं, 2, विड्थ कितनी है, 2, बेस कितनी है, 2, तीनों को मल्टीप्लाई करा दें, 2 2 4 4 2 8, ओके। नाउ सी द लेंथ ऑफ द क्यूबॉइड 2, इसकी विड्थ कितनी है, 1 2 3 4 5, ये बेस लेंथ है और ये इसकी विड्थ है और ब्रेथ कहते हैं हम जिसको, 1 2 3 4, दिस इज लेंथ, दिस इज ब्रेथ, दिस इज हाइट, ओके। सो 5 4 20 22 40। इन नेक्स्ट फिगर, क्वेश्चन नंबर 3, फाइंड द वॉल्यूम ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग सॉलिड, लेंथ यू हैव गिवन 10, हाइट यू हैव गिवन 4, वेल द विड्थ यू हैव गिवन, ब्रेथ यू हैव गिवन 5, लेंथ हाइट विड्थ और ब्रेथ, 10 5 50 54 200। नेक्स्ट, इट्स यस स्टूडेंट वेलकम, सो हेयर यू कैन सी दैट वी हैव गिवन बेसिस, लेंथ इज, वी हैव लेंथ इज गिवन, यहाँ पे इसकी जो हाइट है वो 35 है, ये जो चीज़ इसकी विड्थ है, बेस है, ये इसकी ब्रेथ है, आपने इनको मल्टीप्लाई कराया, 35 मल्टीप्लाई बाई 20 मल्टीप्लाई बाई 10, इन सबको आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा 7000। क्लास इसकी जो दो पार्ट्स हैं सी एंड डी, वो मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ, वो मैं अब आपको नहीं सॉल्व करवाऊंगी, वो आपने खुद बुक के अंदर ही सॉल्व करने हैं, ठीक है, तो वो आपका होमवर्क है स्टूडेंट। अब आपका लेसन नंबर 4 स्टार्ट होता है, विच इज़ वॉल्यूम ऑफ लिक्विड्स, वेरी इजी एंड वेरी इंटरेस्टिंग। वॉल्यूम ऑफ लिक्विड में हम क्या पढ़ेंगे, हम इसमें ये पढ़ेंगे वॉल्यूम ऑफ अ लिक्विड, यानी कि जो लिक्विड का वॉल्यूम होता है वो कैसे पढ़ा जाता है, मतलब वो हम कैसे मेजर कर सकते हैं। यू कैन सी दैट जॉन हाउ हैज अ टैंक इन द शेप ऑफ क्यूब, ये क्यूब है, द लेंथ ऑफ ईच एज इज 10 सेंटीमीटर, 10 10 10, ठीक है। अब ही पोर 1 liter ऑफ वाटर इन टू द टैंक, हाउ कैन ही यूज दिस टू फाइंड द 1 length इन क्यूबिक सेंटीमीटर। नंबर 1, द टैंक इज कम्प्लीटली फिल्ड व्हेन 1 liter ऑफ वाटर इज पोर्ड इन टू इट, 10 10 10, ठीक है, हमने इनको मल्टीप्लाई कराया, 10 10 100 100 10 1000, ये 1 liter के बराबर है, 1 liter इक्वल टू 1000 ml, तो 1000 ml, अच्छा क्लास 1 liter में 1000 ml होते हैं, कितने होते हैं 1 liter में, 1000 ml, 1000 ml किसके बराबर होते हैं, 1000 cm³ के, 1 ml 1 cm³, ये याद रखिएगा क्लास, ये आपको याद रखना है। ठीक है, ये है आपके पास। अब आपको क्वेश्चन नंबर 2 इसका दिया हुआ है, बहुत आसान है स्टूडेंट, वो आपको करना है कॉपी के अंदर, ठीक है, पेज नंबर
ओपन पेज नंबर 161 पे जो आपको क्वेश्चंस दिए हुए हैं वो आपको दिए हुए हैं कि आपने एक्सप्रेस द क्यूबिक सेंटीमीटर्स इन एक्सप्रेस द फॉलोइंग इन क्यूबिक सेंटीमीटर. क्लास मैंने आपको अभी बताया था, ये देखिए यहाँ पे आप लिखेंगे क्वेश्चन नंबर 2. आप कैसे करेंगे ये आप कॉपी में करेंगे, वेरी इजी. इसके लिए मैं आपके लिए ना व्हाइट बोर्ड यूज़ करूँगी, ठीक है, ताकि आप लोग इजीली कर सकें. हम इसके लिए व्हाइट बोर्ड यूज़ करेंगे और ये आपका काम कॉपी में करना है, ठीक है. क्वेश्चन नंबर 2, पेज नंबर 161. क्वेश्चन नंबर 2 में पार्ट ए आपको गिवन है 250 ml. ये आपको सेंटीमीटर में नोट करना है, ठीक है जी स्टूडेंट. अब 1 ml किसके बराबर होता है, 1 cm³ के. यानी कि 250 ml है तो वो किसके बराबर हो जाएगा, 250 ml बराबर होगा 250 cm³ के. इस तरह से ये देखिए पार्ट बी. पार्ट बी जो हमारे पास है वो हमारे पास ये होगा क्लास. पार्ट बी में हम लिखेंगे 1350 ml. सॉल्यूशन में हम क्या लिखेंगे, 1 ml, 1 ml is equal to 1 cm³. यानी कि 1350 ml is equal to 1350 cm³. cm³. Okay, for part C, in the same way you can do part C and D. Part C and D में हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए क्लास. Yes, part C के अंदर बहुत आसान है. यहाँ पे आपको 2 liter दिया हुआ है, मतलब जो क्लास अगर इफ द डिजिट्स, इफ वी हैव 4 digits, 1, 2, 3, 4. सो स्टूडेंट 2 इज इन 1000 पोजिशन. मतलब अब यहाँ पे भी हमने बताया था कि 1 liter बराबर होता है, 1 liter किसके बराबर होता है, 1000 ml के, ठीक है. अब आप देखें जो ये पोजीशन है 2 की, वो क्या है, 2150, ये ml, यानी कि 1000 की पोजीशन पर है. अब ml है, ये ml के बराबर है ऑफ कोर्स, तो फिर ये 2150 cm³ के बराबर भी होगा, cm³ के बराबर भी. वेरी इंटरेस्टिंग स्टूडेंट. क्वेश्चन नंबर 3 देखिए. अब आपको ये बताना है कि आपको इसको मिलीलीटर में करना है और इसमें, इसके लिए भी मैं एक दफ़ा वाइट बोर्ड यूज़ करती हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि आपने किस तरह करना है. ये भी कॉपी में होगा. क्वेश्चन यू हैव गिवन, एक्सप्रेस द फॉलोइंग इन लीटर्स एंड मिलीलीटर्स. क्वेश्चन नंबर 3, 155 पार्ट ए
155 सेंटीमीटर क्यूब लीटर और मिलीलीटर में बताना है, ठीक है। क्लास पहला वाला तो या तो ये हम इसको क्या करेंगे, पहला वाला हम मीटर क्यूब में कन्वर्ट करेंगे क्योंकि इस लीटर ये 3 डिजिट है। अच्छा जी, अब यहाँ पर देखिए 155 सेंटीमीटर क्यूब किसके बराबर होगा, 155 किसके बराबर होगा, 155 मिलीमीटर, क्योंकि हमें पता है सेंटीमीटर क्यूब का यूनिट मिलीमीटर के बराबर होता है। ओके, 155 ml मिलीलीटर्स। ओके, नेक्स्ट पार्ट भी हमारे पास है 5000, 4 डिजिट 5000, क्योंकि इसमें लीटर जीरो होगा, 5000 सेंटीमीटर क्यूब। अब आपने क्या करना है, इसको लीटर में भी बताना है, मिलीलीटर में। अब देखिए क्लास, इन द क्वेश्चन बी इज 4 डिजिट कंसिस्ट ऑफ 4 डिजिट, ये 4 डिजिट पर है, ठीक है। अब देखिए 1 2 3 4, फोर्थ पोजीशन पे ये जो होता है ये लीटर को रिप्रेजेंट करता है, मतलब इसमें लीटर कितना है, 5 लीटर। और जो 000 है ये इसमें क्या है, मिलीलीटर, मतलब ये कितना है ओवरऑल, 5 लीटर है। सिंपल। पार्ट सी देखिए, पार्ट सी में आपको क्या गिवन है स्टूडेंट्स, 2650 सेंटीमीटर क्यूब। सेंटीमीटर क्यूब जी स्टूडेंट। अब आप क्या करेंगे, इसमें आपको ये जो फोर्थ पोजीशन पर है स्टूडेंट सॉल्यूशन के बाद, ये आप लिखेंगे 1000 प्लेस पर जो लिखा हुआ है, बिकॉज यूनिट 10, 100, 1000। जो 1000 की पोजीशन पर है इट रिप्रेजेंट द लीटर, और जो 650 है उसके बाद वाला वो क्या है, मिलीलीटर। क्योंकि सेंटीमीटर क्यूब हो या मिलीलीटर क्यूब हो सेम चीज है, मिलीलीटर, ठीक है। ये इस तरह से आपने इसको करना है। पार्ट थ्री डी आप खुद करेंगे। ओके स्टूडेंट, ये पार्ट डी आपका खुद करना है आपको। ओके, नाउ सी द एग्जांपल नंबर 4, क्वेश्चन 4, फाइंड द वॉल्यूम ऑफ द वाटर इन रेक्टेंगुलर टैंक, लीव योर आंसर इन मिलीलीटर्स। बहुत आसान है क्लास, आपके पास लेंथ की, टैंक की बेस लेंथ, उसकी वेथ और उसकी हाइट दी हुई है, तीनों को मल्टीप्लाई करा दे, वॉल्यूम आ जाएगा, सेंटीमीटर क्यूब में आएगा क्योंकि सेंटीमीटर दिया हुआ है, और आपको पता है 1 सेंटीमीटर क्यूब इक्वल टू 1 मिलीलीटर, तो ये चीज ही ml के साथ लिख देंगे, ये आपके पास आंसर आ जाएगा, पेपर में आपके पास इसी तरह आ सकता है। नेक्स्ट आपने इसमें 2525 ही मिलीलीटर के साथ लिखना है। अ टैंक, पॉइंट नंबर 5, अ टैंक मेजरिंग 20 सेंटीमीटर बाय 4 सेंटीमीटर बाय 30 सेंटीमीटर, ठीक है, contains some liquid to height 14 सेंटीमीटर। एक टैंक है उसकी हाइट तो 30 सेंटीमीटर है लेकिन उसके अंदर जो लिक्विड है वो 14 सेंटीमीटर का है। अब उनको आपने ये बताना है कि आप इसके अंदर मजीद कितना लिक्विड डाल सकते हैं कि ये टैंक भर जाए। आपको अपना आंसर लीटर और मिलीलीटर में देना है सबसे पहले। अभी ये टैंक कितना खाली है, हम टैंक की हाइट में से लिक्विड की हाइट को माइनस करवा देंगे, विच इज 30 माइनस 14, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ लिक्विड नीडेड, अब आपने क्या करना है, अब हमें मजीद कितने की ज़रूरत है, यानी कि 16 जो है सेंटीमीटर खाली है, तो 20, ये देखिए लेंथ ब्रेथ और जो हाइट 16 पार्ट जो बचा था वो मल्टीप्लाई होके 1280 हो गया, ml में ये आ गया, और 1 जो है लीटर और 280 मिलीलीटर, इतना जो है उन्होंने क्या कहा रिक्वायर्ड होगा पानी इसमें भरने के लिए। ओके स्टूडेंट, तो स्टूडेंट एग्जाम्पल नंबर जो 6 है इसकी, पॉइंट क्वेश्चन नंबर 6 विच इज ऑन 162, ये आपका होमवर्क है, ये वाला काम आपका होमवर्क है, ये आप लोग खुद सॉल्व करेंगे। नाउ अब हमारे पास यहाँ पर प्रैक्टिस कॉर्नर पे देखें, ये आपको बुक में ही कॉपी में करना है, प्रैक्टिस कॉर्नर ये आपको कॉपी में करना है, बहुत आसान है, अभी हमने किया है ऊपर भी, आपको ये क्या करना है स्टूडेंट्स, बहुत ईजी है।
यही मिलीलीटर है, इसको सेंटीमीटर क्यूब में करना है। ये देखिए 6550 ml की जगह पे आप यहाँ लगा क्या लग देंगे, 6 cm³। 2 लीटर है, 785 ml है। सेंटीमीटर में तो क्लास सब मिला के लिख देंगे, एल और एम एल की जगह पे cm³ आ जाएगा। इन द सेम वे आप ये देखो 40, अभी जो 4 तो जो था ये 1000 की पोजीशन पर है, तो इसके साथ आपने क्या लिख दिया, 4 liter and 60, क्योंकि जीरो के तो नॉन डिजिट से पहले अगर जीरो डिजिट आ रहा है तो उसकी वैल्यू नहीं होती एम एल। इन द सेम वे अब ये देखिए 78, देखिए 1000 की पोजीशन पर है, यूनिट 10, 100, 1000, 10,000, 78 ये लीटर है और ये क्या है 200 ml। ठीक है स्टूडेंट, ये आपने कॉपी में करना है। ओके अब बहुत आसान है ये, इसमें कोई मुश्किल नहीं है क्योंकि ये सारी एग्जांपल वर्क है। नेक्स्ट, अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3 है और क्वेश्चन नंबर 4 है। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 3 में आपको क्या करना है, उन्होंने कहा है अ बॉटल इज कम्प्लीटली फिल्ड विद कुकिंग ऑयल, इस बॉटल के अंदर क्या है कुकिंग ऑयल है। मिस्टर टैन पोर्स ऑल द ऑयल फ्रॉम द बॉटल इन द रेक्टेंगुलर कंटेनर। मिस्टर टैन ने क्या किया, उस बॉटल में से जो कुकिंग ऑयल था, ऑयल जो था उसको टैंक में डाल दिया, और जो टैंक के अंदर ऑयल की वो जो हाइट लेंथ हाइट आई वो 15 cm तक वो फिल हुआ। अगर द ऑयल फिल कंटेनर ऑफ द हाइट इज 15 cm, व्हाट इज द कैपेसिटी ऑफ द बॉटल। तो मतलब अब उन्होंने टैंक की नहीं पूछी कि कितना खाली है, कहा बॉटल बॉटल की आपको कैपेसिटी कि बॉटल में कितना कितनी गुंजाइश थी, वॉल्यूम बताना है। बहुत आसान है, सॉल्यूशन के बाद आप लिखेंगे वॉल्यूम इज इक्वल टू लेंथ, वॉल्यूम फॉर्मूला लिखेंगे मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ मल्टीप्लाई बाय हाइट। स्टूडेंट अब आप क्या लिखेंगे, अब आप लिखेंगे 14 मल्टीप्लाई बाय 10 मल्टीप्लाई बाय 15। अब आपने इन तीनों को जब मल्टीप्लाई कराना है आपका जो आंसर आएगा, अब आप यहाँ पे रफ़ कॉलम बना लें या आप इसको सिंपल से कर लीजिए, तीनों को मल्टीप्लाई जब आप करेंगे 14 मल्टीप्लाई बाय 10 मल्टीप्लाई बाय 15 आंसर आएगा 2100 cm³। ठीक है, अब इन्होंने क्या कहा, व्हाट इज द कैपेसिटी ऑफ द बॉटल, उन्होंने ये नहीं कहा कि मिलीलीटर में, व्हाट इज द, तो तीनों को मिला के सेंटीमीटर। ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। अब आपने क्या करना है स्टूडेंट, बहुत आसान है, देखिए नेक्स्ट वाला। अब उन्होंने कहा कि ये जो टैंक है इसके अंदर इतना पानी भरा हुआ है, उन्होंने कहा कि टैंक के अंदर अभी कितना हिस्सा खाली है पूरा, ये कितना और पानी चाहिए कि ये टैंक पूरा भर जाए। अब टोटल टैंक की जो हाइट है क्लास वो 15 है, जबकि पानी की जो हाइट है कितना पानी 10 cm तक भरा हुआ है। ठीक है, पहले आप क्या करेंगे हाइट को फाइंड आउट करने के लिए, आप क्या करेंगे हाइट को माइनस किससे करवाएंगे क्लास, 15 टैंक ऑफ हाइट माइनस टैंक ऑफ वाटर, हाइट ऑफ टैंक माइनस हाइट ऑफ वाटर 10। तो यानी कि टैंक की हाइट अभी कितना, उसके अंदर पानी आना बाकी है 5 cm तक और पानी चाहिए इसके अंदर, ये हाइट है, मतलब चाहिए नहीं बताया ये हाइट है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे एज यूजुअल वॉल्यूम को इनको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई कैसे करेंगे 30 यानी के बेस और लेंथ मल्टीप्लाई बाय 12 विड्थ और मल्टीप्लाई बाय, अब हम ये 5 यूज करेंगे हाइट में 5। तो हमारा आंसर क्या आएगा स्टूडेंट, ये आपको कॉपी में करना है। आपके पास आंसर आएगा 30 मल्टीप्लाई बाय 12 मल्टीप्लाई बाय 5 1800 1800। 1 जो है वो लीटर की पोजीशन पर है, 800 जो है मिलीलीटर, क्योंकि सेंटीमीटर क्यूब किसके बराबर है मिलीलीटर के। ठीक है, तो इस तरह से ये हमारा टॉपिक चैप्टर हो गया है कंप्लीट, और जो काम मैंने आपको कॉपी में करने के लिए कहा है, जो प्रैक्टिस करने वाले काम है वो आपको कॉपी में करने हैं, और जो फिल्ड जो बुक में फिल करने थे वो आपको बुक में फिल करने होंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो अब आपको ये समझ आ गया होगा। तो इसी के साथ ही हमारी क्लास का एंड है और हमारा चैप्टर अल्हम्दुलिल्लाह डन हो गया है। ये हमारा सेकंड टर्म का चैप्टर था और इसकी भी आपको टेस्ट के लिए तैयारी करनी है। अल्लाह हाफिज़।